Hellcat. हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू ऑटो गियर। तो आज की वीडियो में बात करेंगे टॉप 10 सुपर बाइक्स के बारे में, उनकी स्पेसिफिकेशंस और टॉप स्पीड के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो शुरू करते हैं। Coming like a Hellcat. नंबर 10 एप्रिलिया RSV 4RR। दोस्तों इस बाइक में आपको 4 स्ट्रोक लिक्विड कूल DOSC 4 सिलेंडर 1000 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 143 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 107 Nm पीक टॉर्क। टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 286 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.7 सेकेंड में पहुंचा देती है। नंबर 9 MV अगस्ता F4 1000R। दोस्तों इस बाइक में आपको 4 सिलेंडर 4 स्ट्रोक लिक्विड कूल्ड 998 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 195 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 110.8 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक में आपको 291 km/h स्पीड देखने को मिलती है। नंबर 8 यामाहा YGF R1। दोस्तों इस बाइक में आपको लिक्विड कूल्ड DOSC 4 सिलेंडर 998 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 200 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 112.4 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 299 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.6 सेकेंड में पहुंच जाती है। नंबर 7 कावासाकी निंजा ZX 14R। दोस्तों इस बाइक में आपको लिक्विड कूल 4 स्ट्रोक DOSC 1441 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 197 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 158 Nm पीक टॉर्क। टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 299 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.5 सेकेंड में पहुंचा देती है। नंबर 6 MV अगस्ता F4 RC। दोस्तों इस बाइक में आपको 4 सिलेंडर लिक्विड कूल DOSC 998 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 212 HP मैक्सिमम पावर, जनरेट करता है 150 Nm पीक टॉर्क। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.4 सेकेंड में पहुंचा देती है एंड इट इज़ द फास्टेस्ट इटालियन बाइक। नंबर 5 BMW S1000RR। दोस्तों इस बाइक में आपको लिक्विड कूल 4 स्ट्रोक 4 सिलेंडर 999 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 205 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 113 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 303 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.6 सेकेंड में पहुंचा देती है एंड इट इज़ द फास्टेस्ट बाइक ऑफ BMW। नंबर 4 होंडा CBR 1000XX सुपर ब्लैक बर्ड। दोस्तों इस बाइक में आपको लिक्विड कूल 4 स्ट्रोक DOSC 1137 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 164 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 124 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 306 km। नंबर 3 सुजुकी हायाबुसा। दोस्तों इस बाइक में आपको 4 सिलेंडर 4 स्ट्रोक DOSC लिक्विड कूल 1340 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 197 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 150 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 312 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.5 सेकेंड में पहुंचा देती है एंड इट इज़ द फास्टेस्ट बाइक ऑफ सुजुकी। नंबर 2 M22Y2K टर्बाइन सुपर बाइक। दोस्तों इट इज़ द मोस्ट पावरफुल स्पोर्ट्स बाइक एवर मैन्युफैक्चर। दिस बाइक इज मैन्युफैक्चर बाय रोल्स रॉयल। ये बाइक प्रोड्यूस करती है 320 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करती है 576.5 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 365 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.5 सेकेंड में पहुंचा देती है। नंबर 1 कावासाकी निंजा S2R। दोस्तों इस बाइक में आपको सुपर टर्बोचार्ज DOSC लिक्विड कूल 4 स्ट्रोक 998 सीसी डिस्प्लेसमेंट इंजन देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 310 HP मैक्सिमम पावर एंड जनरेट करता है 156 Nm पीक टॉर्क। वहीं टॉप स्पीड की बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 400 km/h देखने को मिलती है। वहीं ये बाइक 0 to 100 2.5 सेकेंड में पहुंचा देती है एंड इट इज़ द फास्टेस्ट बाइक इन द वर्ल्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।